टॉप 4 बेस्ट योगा आसन्स फॉर ब्रीदिंग प्रॉब्लम। फर्स्ट, भ्रस्त्रिका आसन। उसके लिए सबसे पहले आप अपने बॉडी को काम कर लीजिए, फिर डीप ब्रेथ लीजिए, इन आउट, इन आउट। इसका सबसे अच्छा इफेक्ट आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम पे पड़ता है। अगर आपको ब्रीदिंग की प्रॉब्लम होगी तो आपको ये बहुत मदद करेगा। और इस योगा को आप कभी भी कर सकते हैं, पर ये जरूर याद रखिएगा कि आप अगर खाना खाएं तो खाना खाने के 1 या 1.5 घंटे बाद ही इसको करेंगे। सेकंड, अनुलोम विलोम। इसके लिए एक नाक से सांस लीजिए और एक नाक को बंद रखिए, इन आउट, इन आउट। इसके बेनिफिट्स ये हैं कि ये आपका स्टेमिना इंक्रीज करता है, और अगर किसी को आस्थमा है या आस्थमा के कुछ सिम्टम्स हैं तो उसको क्योर करने में ये बहुत मदद करता है। थर्ड, कपालभाति। और इसके बेनिफिट्स ये हैं कि अगर आप इसको रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे तो अगर आपको कोई गैस रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती है तो वो भी ठीक हो जाएंगी, और आपका जो बेली फैट है वो भी कम हो जाएगा। और इसके रेगुलर प्रैक्टिस से सबसे अच्छा इफेक्ट आपकी आंखों को पड़ता है। आपके नीचे आंखों के नीचे जो डार्क सर्कल्स होते हैं वो एकदम कम हो जाते हैं। फोर्थ, भुजंग आसन। इसके बेनिफिट्स ये हैं कि अगर आप इसे रोज प्रैक्टिस करेंगे तो आपके आर्म्स और शोल्डर्स मजबूत होंगे, और जो प्रेग्नेंट वुमेन है वो इसको प्रैक्टिस ना करें। डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ऑन माई वीडियो, एंड हाँ, डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन।